दोस्तों, क्या आप जानते हैं या क्या बना रहे हैं? जब इसे देखेंगे तो आपके भी होश उड़ जाएंगे। दरअसल यह लड़का एक छोटे से दुकान में खिलौना बनाने का काम करता है। सुबह ही एक लड़की आकर बोली, किया तुम मुझे बारासा सजने वाले कुछ बनाकर दे सकोगे? ये सुनकर पहले तो लड़का सोच में पड़ जाता है, फिर कहता है कि ठीक है, मैं बनकर दूंगा, लेकिन सब इस वीडियो को लाइक करेंगे तो। लड़की बोलती है, अगर तुम बना दोगे तो सब लोग लाइक करेंगे। फिर वह लड़का 2 दिन तक बिना सोए इस काम को पूरा करने में लग जाता है। क्या लड़का सच में इसे बना पाएगा? इसे देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले। आखिर में एक बहुत बड़ा सा लायन बनाकर तैयार करके देते हैं, जिसे देखकर लड़की बहुत खुश हो जाती है।